अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल बरादरों बेल। उम्मीद है खैरियत होंगे, फिट होंगे। तो गाइस आज मैं आपके दो फेवरेट फोन Redmi Note 14 जो कि न्यू मॉडल है और इसकी अनबॉक्सिंग की वीडियो भी हम अपने चैनल पे अपलोड कर चुके हैं। तो इसके कंपेयर में आपका फेवरेट फोन Vivo Y200 ये भी न्यू मॉडल है, इसकी भी अनबॉक्सिंग की वीडियो भी हम अपने चैनल पे अपलोड कर चुके हैं। आज ये दोनों सुपर हिट मॉडल हैं और न्यू मॉडल हैं और दोनों की अनबॉक्सिंग की वीडियो भी हम हमारे चैनल पे मौजूद है। आज दोनों सेटों का कंपेयर कराने जा रहे हैं इस वीडियो में। मैं आपको इन दोनों सेटों का फीचर बताऊंगा, प्राइस बताऊंगा और इसमें कौन कौन से कलर हैं ये भी बताऊंगा। और वीडियो के एंड में ये भी देखेंगे कि दोनों सेटों में से कौन सी डिवाइस बेस्ट है हमारे लिए और कौन सी डिवाइस हमें परचेज करनी चाहिए। तो साथ रहिएगा, मैं आपको ज़्यादा बोर नहीं करता, इसका जो टफ वाला कंपटीशन है स्टार्ट कर। पहले मैं आपको इनकी प्राइस और कलर बता देता हूँ। तो गाइज मेरे पास है Redmi Note 14 है, इसकी इनवाइस प्राइस 58,000 है, 58,000 और विद कंसेशन लेस के साथ अपने व्यूवर सब्सक्राइबर को मिल जाएगा 53 में, यानी कि 53,000 रुपए में मिल जाएगा आपको Redmi Note 14 जो कि न्यू मॉडल है। और इसके मुकाबले में Vivo Y200 जो मैं लेके आया हूँ, इसकी इनवाइस प्राइस 60,000 और विद कंसेशन लेस के साथ अपने व्यूवर सब्सक्राइबर को मिल जाएगा 54,000 पे, यानी कि 54,000 रुपए में मिल जाएगा। यानी कि दोनों डिवाइसों में 1,000 का डिफरेंस है। जो Vivo की डिवाइस है वो 1,000 रुपए महंगी है। अब ये देखना ये है कि 1,000 महंगी के साथ साथ इसके फीचर भी Redmi कंपनी का जो न्यू मॉडल है Note 14 से उससे अच्छे हैं या बराबर हैं, या Redmi Note 14 1,000 कम होने के बावजूद भी यही अच्छी है। ये सारी मालूमात आपको इस वीडियो के एंड में मिलेंगे। तो इसके बाद मैं आपको इनके कलर बता देता हूँ, इनमें कौन कौन से कलर हैं। अगर Redmi Note 14 में मैं आपको कलर शेयर करूँ तो इसमें 4 कलर हैं। आप इस वक्त जो स्क्रीन पे देख रहे हैं ये इसका ब्लैक कलर है और इसका दूसरा ग्रीन है, ब्लू कलर है तीसरा, और चौथा इसका पर्पल कलर है। तो मैं इसका ग्रीन कलर आप ओपन कर चुका हूँ और उसकी वीडियो भी हमारे चैनल पे मौजूद है। और आज मैंने ब्लैक कलर ओपन किया हुआ है। तो नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह जो दूसरे बाकी कलर रहते हैं वो ओपन करेंगे इंशाल्लाह, जो ब्लू और पर्पल रहते हैं। इसमें 4 कलर हैं, ब्लैक, पर्पल, ग्रीन और ब्लू, 4 कलर है। अगर Vivo Y200 में मैं आपको कलर शेयर करूं तो इसमें 2 कलर हैं, एक ग्रीन कलर है और दूसरा सिल्वर कलर है, टेंटिनियम सिल्वर कलर। और आप इस स्क्रीन पे देख रहे हैं मेरे पास टेंटिनियम सिल्वर कलर मौजूद है। और दोनों को Vivo Y200 के दोनों कलरों की अनबॉक्सिंग वीडियो भी हमारे चैनल पे मौजूद है। तो मैंने आपको इनकी प्राइस भी बता दी, कलर भी शेयर कर दिए। आप आ जाते हैं इनके रैम रोम की तरफ। रैम रोम में देखते हैं कि कौन सी डिवाइस आ गया। अगर मैं आपको Redmi Note 14 की रैम रोम शेयर करूं तो ये 8 GB रैम है, 8 आप एक्सटेंड कर सकते हैं और 256 GB इसकी रोम है। अगर मैं आपको Vivo Y200 की रैम रोम शेयर करूं तो ये 8 GB रैम है, 8 आप एक्सटेंड कर सकते हैं, 128 GB रोम है। यानी कि रोम के लिहाज से Redmi Note 14 आगे है। 1,000 कम होने के बावजूद भी इसकी रोम 256 है और Vivo Y200 की रोम 128 है। तो उसके बाद आ जाते हैं इनके प्रोसेसर की तरफ। आप देख रहे हैं कि प्रोसेसर के लिहाज से कौन सी डिवाइस आगे है। अगर मैं आपको प्रोसेसर शेयर करूं तो Redmi Note 14 में ऑक्टा कोर प्रोसेसर MediaTek है, G99 का प्रोसेसर लगा हुआ है। और अगर इसकी जो चिपसेट है वो 6nm है। अगर Vivo Y200 में प्रोसेसर शेयर करूं इसमें भी ऑक्टा कोर प्रोसेसर, इसमें स्नैपड्रैगन प्रोसेसर लगा हुआ है 685 स्नैपड्रैगन, और इसकी भी चिपसेट 6nm है, सेम है। यानी कि चिपसेट सेम है, 6nm है। और दोनों डिवाइसों में गौर से सुनिएगा प्रोसेसर का डिफरेंस है। जो Redmi Note 14 में इसमें G99 का प्रोसेसर लगा हुआ है और जो Vivo Y200 में इसमें स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर लगा हुआ है 685। अब आपने कमेंट्स करना है कि आपको इन दोनों डिवाइस में कौन सा प्रोसेसर अच्छा लगा है, Redmi Note 14 का प्रोसेसर अच्छा लगा है या Vivo Y200 में जो स्नैपड्रैगन प्रोसेसर लगा हुआ है ये आपको अच्छा लगा है। तो उसके बाद मैंने आपको रैम रोम भी शेयर कर दी, प्रोसेसर भी शेयर कर दी, चिपसेट भी शेयर कर दी। अब आ जाते हैं इनकी डिजाइनिंग की तरफ। आप देखते हैं कि डिजाइनिंग के लिहाज से कौन सी डिवाइस आगे है। अगर डिजाइनिंग चेक करें तो मेरे पास आपके दो फेवरेट फोन मौजूद हैं, एक Redmi Note 14 है और उसका मुकाबला Vivo Y200 के साथ है, Vivo Y200 मौजूद है। अगर दोनों की डिजाइनिंग देखी जाए तो दोनों की डिजाइनिंग मुख्तलिफ है और न्यू डिजाइनिंग है। दोनों कंपनियों ने न्यू डिजाइनिंग मुतारिफ कराई है। और Redmi Note 13 की निस्बत 14 की डिजाइनिंग न्यू है, इसमें डिफरेंस है। और Vivo Y100 की निस्बत Y200 में भी कैमरे की डिजाइनिंग मुख्तलिफ है, उन्होंने चेंजिंग की है। अब देखना ये है कि आपको कौन सी डिजाइनिंग अच्छी लग रही है। मुझे तो दोनों की डिजाइनिंग अच्छी लगी है, दोनों अपने अपनी जगह खूबसूरत और दिलकश लग रहे हैं। अब आपने बताना है कि आपको कौन सी कैमरे की डिजाइनिंग अच्छी लगी है, कौन सी मोबाइल की डिवाइस की डिजाइनिंग आपको अच्छी लगी है। दोनों ने 2 कैमरे दिए हैं बड़े और साथ में रेडमी ने एक तीसरा कैमरा भी दिया है, जबकि वीवो ने सिर्फ 2 कैमरे दिए हैं। और वीवो ने साथ में एक खूबसूरत फ्लैश लाइट रिंग लाइट दी हुई है। फ्लैश लाइट तो ये रिंग लाइट दी हुई है ताकि हमारे सेट की खूबसूरती बढ़ जाए। जबकि जदीद दौर है, रेडमी ने कोई रिंग लाइट वगैरह नहीं दी। इन्होंने 2 बड़े कैमरे दिए और साथ में छोटा एक कैमरा दिया और साथ में ये एक फ्लैश भी दी है।
वीवो ने 2 बड़े कैमरे दिए और साथ में एक रिंग लाइट दिया खूबसूरत सी और 2 फ्लैशें दी हैं। दोनों की डिज़ाइनिंग अपनी-अपनी जगह खूबसूरत है, लेकिन जहाँ पे कॉम्पिटिशन हो फिर एक ना एक को चॉइस करना पड़ता है। मैं वीवो Y200 की कैमरे की डिज़ाइनिंग को पसंद करूँगा क्योंकि ये सिंपल भी है, खूबसूरत भी है और दिलकश भी है। तो उसके बाद मैं आपको इनके बैक कवर चेक करा देता हूँ। अगर बैक कवर पे आए तो जो Redmi Note 14 है इसका बैक कवर जो है ये प्लास्टिक है और Vivo Y200 का है जो ये गिलास है। Vivo Y200 का जो बैक कवर है ये गिलास है और Redmi Note 14 का प्लास्टिक है और दोनों का फ्रंट गिलास है, दोनों डिवाइसों का फ्रंट गिलास है और इनका जो फ्रेम है ये प्लास्टिक है। यानी कि फ्रेम इनका प्लास्टिक है और जो Redmi Note 14 का इसका बैक प्लास्टिक है और Vivo Y200 का गिलास है और दोनों का फ्रंट गिलास है। तो मैंने आपको इनके ये भी चेक करा दिया। अब आ जाते हैं इनकी कीज़ की तरफ, इनकी वेट की तरफ देखना है कि इनके कीज़ और वेट कैसे हैं, कौन-सी डिवाइस आगे है। अगर मैं आपको इनकी कीज़ और वेट चेक कराऊँ तो ये दोनों सेटों का ये पावर बटन है, ये वॉल्यूम अप डाउन की है। अगर ऊपर की तरफ देखें तो ऊपर की तरफ चलें तो Vivo Y200 का डुअल स्पीकर नहीं है, Redmi Note 14 का डुअल स्पीकर है। ये डुअल स्पीकर है और साथ में ये माइक है दोनों का और ये आप Redmi देख रहे हैं कि एक्स्ट्रा फंक्शन है इसके ऊपर। ये बिल्कुल एक्स्ट्रा फंक्शन जो है ये आपको बतौर रिमोट काम करता है। आप एलईडी हो गया, कूलर हो गया है और एसी वगैरह हो गया, इनके बतौर रिमोट इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके नज़दीक कोई रिमोट नहीं है तो ये आप रिमोट बतौर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये हैंड फ्री का जैक दिया Redmi ने 3.5 का ऑडियो जैक है, जबकि Vivo कंपनी का हैंड फ्री जैक नीचे की तरफ है और देखना है कि उसमें कौन-सा उन्होंने जैक दिया हुआ है। अब ये साइड दोनों साइडों के बिल्कुल प्लेन है, कोई ऑप्शन नहीं है। नीचे की तरफ चलते हैं, नीचे की तरफ देखें तो दोनों साइडों की सिम स्लॉट है, मैं आपको चेक करा देता हूँ। ये माइक हो गया और ये टाइप सी चार्जर है दोनों डिवाइसों का। ये टाइप सी यानी कि चार्जिंग के लिए बेस है टाइप सी और ये पावरफुल स्पीकर है। अब Vivo Y200 में 3.5 का ऑडियो जैक नहीं है, हैंड फ्री वाला है, इसमें टाइप सी का जैक इस्तेमाल हो रहा है। ये आप इसी जैक में या आप हैंड फ्री भी यूज़ कर सकते हैं और चार्जिंग भी यूज़ कर सकते हैं टाइप सी। जबकि Redmi में 3.5 का ऑडियो जैक है, कॉमन है जो कि और इनमें के और Redmi में है भी डुअल स्पीकर, नीचे की तरफ भी स्पीकर है, ऊपर की तरफ भी स्पीकर है। Vivo Y200 में ऊपर की तरफ स्पीकर नहीं है, जस्ट नीचे की तरफ स्पीकर है। अब आ जाते हैं इनकी सिम स्लॉट की तरफ। स्पीकर की तरफ अगर स्पीकर के लिहाज से देखा जाए तो Redmi की डिवाइस पावरफुल होगी स्पीकर की तरह और ये हैंड फ्री का जैक भी कॉमन है, 3.5 का ऑडियो जैक है। जबकि जो हैंड फ्री का अगर बेस चेक करना हो तो वो टाइप सी में आप जाएँ। जो भी टाइप सी वाली डिवाइस होंगी जिसका हैंड फ्री टाइप सी होगा उनका चार्जिंग और साउंड बेस बहुत अच्छा होगा। तो अब आ जाते हैं सिम स्लॉट के। मैंने Redmi Note 14 की सिम स्लॉट ओपन की है। इसमें डुअल सिम है, ये 1 सिम होगी और सेकंड सिम पे ऑप्शन है अगर आप मेमोरी कार्ड लगाएँगे तो सेकंड सिम नहीं लगेगी या 2 सिम लगाएँगे तो मेमोरी कार्ड नहीं लगेगा। अब देखना है कि Vivo Y200 में कौन-सा ऑप्शन है। ये सिम स्लॉट ओपन होगी। अब यहाँ पे चेक करते हैं Vivo Y200 में भी 1 सिम है और सेकंड सिम पे बिल्कुल सेम ऑप्शन है। अगर 2 सिम लगाएँगे तो मेमोरी कार्ड नहीं लगेगा। दोनों का सेम ऑप्शन है सिम स्लॉट के लिहाज से। तो अगर अब तक देखा जाए तो मैंने आपको तमाम फीचर इनके काफ़ी सारे फीचर बता चुका हूँ। अगर आपके ज़हन में क्या आता है कि कौन-सी डिवाइस विन के करीब है यानी कि अपनी कामयाबी की तरफ कौन-सी डिवाइस करीब है और कौन-सी ज़्यादा वोट ले रही है? मुझे तो अभी तक टफ कॉम्पिटिशन लग रहा है। मुझे तो कोई भी फैसला मेरे से नहीं हो पा रहा कि कौन-सी डिवाइसों को अभी तक का वोट दूँ। लेकिन अभी फीचर काफ़ी सारे बाकी हैं। अभी मैं आपको फीचर इनके शेयर करता हूँ, फिर एंड में देखते हैं कि कौन-सी डिवाइस विन करती है। तो मैंने आपको इसकी रैम रोम हो गया, प्रोसेसर हो गया, चिपसेट होगी और इसकी डिज़ाइनिंग भी देख ली, तो इनके कीज़ वगैरह भी देख लिया। अब आ जाते हैं इनके वेट की तरफ। अगर मैं आपको इनका वेट शेयर करूँ तो Redmi की जो डिवाइस है मेरे पास Note 14 इसकी बिग बैटरी है, 5000 एमएच बैटरी है और साथ में बहुत ही लाइट वेट डिवाइस है। इसका टोटल वेट जो 196 ग्राम है, 5500 एमएच बैटरी के साथ लाइट वेट डिवाइस है, 196 ग्राम है। अगर मैं आपको Vivo Y200 का वेट शेयर करूँ तो ये 5000 एमएच बैटरी है, बहुत ही 5000 एमएच बैटरी बिग बैटरी के साथ बहुत ही लाइट वेट है। 188 इसका टोटल वेट है, 188 ग्राम है। अगर वेट के लिहाज से देखा जाए तो वीवो की डिवाइस लाइट वेट है और 188 ग्राम है और Redmi की जो है 196 ग्राम है। अगर मैं आपको दोनों की थिकनेस वगैरह दिखाऊँ, शो कराऊँ तो थिकनेस के लिहाज से जो Redmi की डिवाइस है ये 8.2 mm है और जो Vivo Y200 है ये 7.9 mm है। इसके लिहाज से Vivo की डिवाइस स्लिम स्मार्ट है क्योंकि इनकी बैटरी भी Redmi की निस्बत कम है, 5000 है और ये Redmi की 5500 है। लेकिन यहाँ से अगर देखा जाए तो कोई डिफरेंस नहीं है, बिल्कुल सेम है। 8.2 और 7.9 में कोई डिफरेंस नहीं है, जस्ट 3 पॉइंट का डिफरेंस है। फिर भी इसकी बैटरी बड़ी है, 5500 mAh है Redmi Note 14 की। तो इस लिहाज से अगर इन अब तक देखा जाए तो थिकनेस के लिहाज से, बैटरी के लिहाज से
ये रेडमी की डिवाइस आगे जा रही है, लेकिन प्रोसेसर अगर देखा जाए और खूबसूरती देखी जाए और तो वीवो की डिवाइस आएगी, लेकिन रोम को अगर देखा जाए तो फिर रेडमी की डिवाइस आएगी। टफ कंपटीशन है, फैसला करना बहुत मुश्किल हो रहा है। अगर अब तक आपके जहन में कोई फैसला है तो आप कमेंट्स करें। तो उसके बाद आ जाते हैं इनके कलर ग्राफिक्स की तरफ। कलर ग्राफिक देखते हैं कि कलर ग्राफिक के लिहाज से कौन सी डिवाइस अच्छी लग रही है। दोनों की सबसे पहले ब्राइटनेस फुल करते हैं। ये ब्राइटनेस इनकी फुल की वीवो की ऑटो पे नहीं लगाते, क्योंकि ऑटो है फिर कमोबेश हो जाती है। तो ये इसकी ब्राइटनेस फुल हो गई। अब कलर ग्राफिक्स इनके चेक करते हैं। कलर ग्राफिक्स रेडमी इसका डायलर कहाँ गया भाई? ये ठहरा, ये डार्क मोड पे लगा हुआ है। ये आ गया। अगर दोनों का कलर ग्राफिक देखे जाए तो दोनों डिवाइसेज जो है सुपर अमोलेड डिस्प्ले के साथ है। बिग डिस्प्ले है, सुपर अमोलेड डिस्प्ले है, और दोनों का जो है 6.67 सुपर अमोलेड डिस्प्ले है, और दोनों का स्क्रीन का रिफ्रेश रेट भी 120 हर्ट्ज है। मैंने आपको इनके स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी दिखा दिया और इनके बिग डिस्प्ले साइज भी बता दिया। 6.67 सुपर अमोलेड डिस्प्ले है और 120 हर्ट्ज दोनों का सेम है स्क्रीन रिफ्रेश रेट। अब देखना ये है कि कौन सी डिवाइस के आपको कलर ग्राफिक्स अच्छे लग रहे हैं, रेडमी या वीवो Y200। मुझे तो सेम लग रहे हैं, कोई भी फर्क नहीं है। अच्छा, मैं समझ रहा था वीवो के जो है ना ग्राफिक्स अच्छे होंगे, लेकिन कोई फर्क नहीं है, सेम है। या आपको कुछ लग रहा है फर्क? तो गाइज बताएं अगर आपको कोई डिफरेंस नजर आ रहा है तो इनके डिस्प्ले में आपने कमेंट्स करना है। हमें बताएं कि दोनों सेटों का जो इनका डिस्प्ले है उनमें डिफरेंस है या आपको सेम नजर आ रहा है। मुझे तो सेम नजर आ रहा है। सेम है। कोई डिफरेंस नहीं है। तो ये मैंने आपको इनके दोनों सेटों का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी बता दिया और इनका जो डिस्प्ले है वो भी दिखा दिया, सुपर अमोलेड डिस्प्ले के साथ है। अगर उसके बाद आ जाते हैं हम इसकी बैटरी की तरफ। देखना है कि बैटरी के लिहाज से कौन सी डिवाइस आगे है। अगर मैं आपको बैटरी शेयर करूं तो Redmi Note 14 जो न्यू मॉडल है इसकी 5500 mAh बैटरी है, बिग बैटरी है, और साथ में इन्होंने 33 वाट का फास्ट चार्जर भी दिया है, USB टू टाइप सी। और अगर मैं आपको Vivo Y200 इसकी बैटरी शेयर करूं तो इसकी 5000 mAh बैटरी और साथ में 80 वाट का फ्लैश चार्जर है, USB टू टाइप सी 80 वाट का फ्लैश चार्जर। अगर बैटरी देखी जाए तो बैटरी के लिहाज से रेडमी की डिवाइस आगे है, 5500 mAh है। अगर चार्जर देखा जाए तो फिर वीवो की डिवाइस आगे है, 80 वाट का फ्लैश चार्जर है। बहुत टफ कंपटीशन जा रहा है अभी तक। उसके बाद आ जाते हैं इसके सेंसर की तरफ। आप सेंसर देखना है कि दोनों डिवाइस में सेंसर का क्या डिफरेंस है। अगर Redmi Note 14 के मैं आपको सेंसर शेयर करूं तो इसका अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है और फ्रंट पे फेस लॉक है। अगर Vivo Y200 के सेंसर शेयर करूं तो इसका भी अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट और फ्रंट पे फेस लॉक है। यानी कि सेंसर के लिहाज से दोनों डिवाइसें सेम है। अब आ जाते हैं कैमरे की तरफ। मेन कैमरा, यहाँ पे फर्क नजर आएगा दोनों डिवाइसों में। देखना है कि कैमरे के लिहाज से कौन सी डिवाइस आगे है। अगर मैं आपको कैमरा शेयर करूं Redmi Note 14 का, इसका बैक वाला कैमरा जो है 108 मेगापिक्सल है मेन कैमरा, और जो फ्रंट सेल्फी कैमरा है वो है 20 मेगापिक्सल। और अगर Vivo Y200 का मैं आपको कैमरा शेयर करूं तो इसका बैक वाला मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल है। गौर से सुनिएगा, बहुत डिफरेंस है। Vivo Y200 का बैक वाला मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल और फ्रंट जो सेल्फी कैमरा है वो है 32 मेगापिक्सल। यानी कि बैक कैमरे में रेडमी की डिवाइस आ गया 108 मेगापिक्सल और फ्रंट कैमरे में Vivo Y200 आ गया 32 मेगापिक्सल। आप दोनों का कैमरे का रिजल्ट चेक करते हैं, देखते हैं कि रिजल्ट के लिहाज से कौन सी डिवाइस आगे है। इनकी ब्राइटनेस फुल करते हैं, ब्राइटनेस देखते हैं कि वैसे कि वैसे है। अब आ जाते हैं कैमरे की तरफ। ये आ गया कैमरा जी। हाँ जी गाइस, क्या डिफरेंस नजर आ रहा है आपको? 108 मेगापिक्सल और 50 मेगापिक्सल। बनाए, पिक बनाए। इसकी फ्लैश ऑफ करते हैं ताकि रिजल्ट में डिफरेंस ना आए। ये आ गए। कैमरा सेम लग रहा है।
सेम लग रहा है मुझे तो, कोई डिफरेंस नजर नहीं आ रहा। ये क्या रेडमी बात? का अच्छा है। नहीं सेम है, मुझे कोई फर्क नजर नहीं आ रहा। मुझे ऐसे नजर आ रहा है कि रेडमी का अच्छा है। थोड़े से इसमें कलर हाँ रंग ये देखें, ये इनकी जो ब्लू पट्टी है ना, ये बिल्कुल सेम है जैसे नजर आ रही है। और अगर वीवो में देखा जाए तो इन्होंने थोड़ा डार्क इसे महसूस कराया है। हम्म, हाँ जी गाइज, आपको कोई डिफरेंस नजर आता है? बताना है लाजमी आपने कमेंट्स करके। तो जबकि मैंने कैमरा भी शेयर कर चुका हूँ, जो Redmi Note 14 का है 108 मेगापिक्सल है, और Vivo Y200 का 50 मेगापिक्सल है। अच्छा, साथ में इनकी जूमिंग चेक करते हैं, देखते हैं कि जूमिंग के लिहाज से कौन सी डिवाइस आ गया है। वाह, 20x, अमेजिंग यार। ये देखें, इसकी 20x है, जूमिंग के लिहाज से रेडमी की डिवाइस आ गया 20x है, और वीवो की 10x है। अच्छा, इसकी 10x पे लेके आते हैं, देखते हैं कि 10x में बराबर है। जरा पिक बनाए दोनों की। वीवो बेहतर नहीं लग रहा? हाँ जी, जूमिंग में वीवो बेहतर है, लेकिन यह है कि इन्होंने 2x जूमिंग दी है, 20x जूमिंग दी है, इस लिहाज से आगे, लेकिन जूमिंग वीवो की अच्छी है भाई। हाँ जी। वीवो जूमिंग जूमिंग में वीवो डिवाइस आ गई है, वीवो Y200। लेकिन कलर ग्राफिक्स में अगर अपनी पसंद आपको शेयर करूँ तो मुझे कलर ग्राफिक्स, कैमरे का जो मेन कैमरा है उसमें रेडमी का सेट अच्छा लगा है कैमरे के लिहाज से। इसका 108 मेगापिक्सल है, और कलर ग्राफिक्स से थोड़ा बहुत डिफरेंस है। अगर आपको भी डिफरेंस नजर आए तो आप कमेंट्स करें, या अगर नहीं नजर आया फिर भी कमेंट्स करें। फिर आ जाते हैं इसकी सेल्फी कैमरे, फ्रंट कैमरे की तरह। अगर मैं आपको फ्रंट कैमरा चेक कराऊं तो रेडमी की जो Note 14 है इसका फ्रंट कैमरा 20 मेगापिक्सल है, और Vivo Y200 का 32 मेगापिक्सल। अब फ्रंट कैमरे को देखते हैं कि इनमें डिफरेंस है। यस, ये भी सेम है। जिस तरह 108 और 50 का डिफरेंस था, वैसे फर्क नजर नहीं आया। अब बिल्कुल देखते हैं फ्रंट कैमरा भी ऐसे है या डिफरेंस है। ये पोर्ट्रेट आ रहा है, पोर्ट्रेट नहीं करते। ये आ गया भाई, मुझे तो ऊपर वाला अच्छा लग रहा है भी 20 मेगापिक्सल। नीचे वाला अच्छा है, उनमें कलरिंग थोड़ी आ जाती है, लेकिन ये ऊपर HDR लिखा हुआ है, इस पे नहीं है HD। ये देखें, रेडमी और वीवो। अगर मैं अपनी पसंद आपको शेयर करूं, मुझे तो रेडमी नोट 14 के कैमरे अच्छे लग रहे हैं नीचे वाले की निस्बत। हाँ गाइज, क्या लगता है, मैं हक पे हूँ या? ये फैसला व्यूवर पे छोड़ते हैं। हाँ जी गाइज, आप बताएं, आपको नोट 14 के कैमरे अच्छे लगे हैं या Vivo Y200 के? मैं अपना अगर वोट दूं तो मुझे रेडमी नोट 14 अच्छा लगा है, क्योंकि इसके कैमरे अच्छे हैं और इसमें रोम भी 256 है, और मजे की डिवाइस है। और इस रेंज में मुझे ये अच्छी डिवाइस अच्छी लगी, और 1000 सस्ती भी है भाई। तो और सबसे बड़ा बेनिफिट है 256 है। हाँ जी, 256 है। अगर इनके दोनों एक्स्ट्रा फंक्शन पे हैं तो एक्स्ट्रा फंक्शन में दोनों डिवाइस से वाटर रेजिस्टेंस और डस्ट रेजिस्टेंस भी हैं। तो मैंने आपको इनके तमाम फीचर बता दिए। अब मैं आपको इनकी एसेसरीज भी चेक कराता हूँ, एसेसरीज में क्या क्या चीज़ें। अगर रेडमी नोट 14 आप अनबॉक्स करेंगे तो इसमें डिवाइस होगी, डिवाइस के साथ में ये ट्रांसपेरेंट भी होगा, ब्लैक कलर का, जो सॉफ्ट है, बहुत अच्छा है। और साथ में ये 33 वाट का चार्जिंग है, फास्ट USB टू टाइप सी, और डेटा केबल है टाइप सी, और दूसरी पिन होगी। अगर Vivo Y200 की अनबॉक्सिंग करेंगे तो इसमें डिवाइस होगी Vivo Y200, और ये ट्रांसपेरेंट होगा, जो वाइट कलर का है, स्लिम स्मार्ट है और सॉफ्ट है, बहुत सॉफ्ट है। और उसके बाद ये डेटा केबल टाइप सी होगी, और ये 80 वाट का फ्लैश चार्जर होगा USB टू टाइप सी, और दूसरी ये सिम वाली पिन होगी दोनों सेटों में, कॉमन जो है। तो ये इनकी एसेसरीज थी। इनके एसेसरीज में सेम है, सिर्फ ये 33 वाट अडाप्टर है और ये 80 वाट का है, और ये ट्रांसपेरेंट का डिफरेंस है, ये वाइट कलर में दिया है और रेडमी ने ब्लैक कलर में दिया है। तो जी गाइस, मैंने आपके दो फेवरेट फोन रेडमी नोट 14 और Vivo Y200 के तमाम फीचर बताए, प्राइस भी बताई, कलर भी बताए, तमाम फीचर बताए वन टू ऑल। अब आपने कमेंट्स करना है कि आपको उन दोनों डिवाइस में कौन सी डिवाइस अच्छी लगी और कौन सी लेनी चाहिए। मुझे तो पसंद आया है रेडमी का नोट 14, मुझे ये पसंद आया, मैं इसे लाइक करूंगा, क्योंकि 53,000 में ये 8256 में मजे की डिवाइस है रेडमी नोट 14। आई लाइक इट, रेडमी नोट 14। तो आपने कमेंट्स करना है कि आपको इन दोनों सेट में से कौन सी डिवाइस अच्छी लगी है, कमेंट्स करना ना भूलिएगा।
तो इसके साथ ही अपने दोस्त को इजाजत दीजिए और साथ ही हमारी शॉप की लोकेशन नोट कर लीजिए। हमारी शॉप का नाम है सिटी फोन, लियाकत बाजार, ब्लॉक 15, डेरा गाजी खान, और हमारे चैनल का नाम है ब्रादर मोबाइल। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें, लाइक करें, शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा, फी अमानिल्लाह।